होली आई रे कन्हाई रंग छलके सुना दे जरा बांसुरी। नमस्कार, बोलो ज़िंदगी के दर्शकों को श्वेता सुरभि और आप मुझे आरजे सुरभि के नाम से भी जानते हैं, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। होली स्पेशल है ये, और जब होली की बात करते हैं तो एक शब्द अपने आप में बहुत कुछ कह जाता है। ये रंग सिर्फ रंग नहीं होते, दिलों के प्यार का रंग होता है, आपस के प्यार का रंग होता है, उन शिकवे शिकायतों को भुलाने का रंग होता है जो हम बहुत अरसे से अपने मन में पाल के रखते हैं। तो ये एक वक्त होता है जब सब कुछ भूल के गले लग के रंग लगाओ और बस खुशियाँ मनाओ। ऐसे में कभी कभी कोई होली बड़ी यादगार रह जाती है, और उस होली का रंग तो ज़िंदगी भर नहीं उतरता, क्योंकि आपको कुछ ऐसी चीज़ें याद रह जाती हैं कि जब आपने उस वक्त होली खेली थी तो उस दिन क्या हुआ था। मैं बहुत छोटी थी और मेरी जॉइंट फैमिली थी, मेरे बाबा दादी माँ सब बहुत एक्टिव थे, बहुत हाई लिटरेट पढ़े लिखे लोग थे। मैं ये भी बता दूँ, तब के ज़माने की दादी माँ ने मेरी मैट्रिक की हुई थी, तब की बात बता रही हूँ, और मैं बहुत छोटी थी। तो बाबा के पास बहुत सारे लोग आते थे होली के दिन, और मेरी दादी माँ को मिठाइयों का बहुत शौक़ था, बहुत शौक़ से मिठाई और आम। उनकी बातें करूँगी तो उनकी ही बातें होती रह जाएंगी। वो बहुत अच्छी गायिका थी और बहुत विद्वान विदुषी महिला थी। तो किसी ने चने की बर्फ़ी लाके दी बाबा को, पूरे डब्बे में बंद था वो, और दादी माँ ने उसमें से निकाल के खाया और उनको अच्छा लगा। अभी उनको पता नहीं था कि वो कैसी बर्फ़ी है। बाबा के टेबल पे अलग किसी ने रखा और वो कमरे में, वो उनको इतना पसंद आया कि वो एक एक करके पता नहीं 4 5 6 7 कितना वो खा गई, किसी को पता नहीं चला। और उसके बाद हम लोगों को भी पता नहीं चला। जब खा चुकी तब बाबा ने आके बताया कि बर्फ़ी, उन्हें लगा शायद बच्चों ने खा लिया होगा, तो उन्होंने पूछा बर्फ़ी किसने खाया, तो किसी को पता नहीं था। दादी माँ पता नहीं झेप के शायद चुप रह गई। तब उन्होंने राज खुला कि इस बर्फ़ी में भांग मिली हुई है। और उसके बाद हमारी दादी माँ को कुछ देर बाद जब असर चढ़ना शुरू हुआ और हंसना जो उन्होंने शुरू किया, तो मुझे आज तक भूलता नहीं कि वैसी हंसी मैंने किसी की देखी हो। उनको चुप कराने के चक्कर में हम सब हंस हंस के पागल होते चले गए, और पता नहीं कितने घंटों बाद जाके उनका 1000 इलाज किया गया। नींबू पानी पिलाने से लेकर जो कुछ हो सकता है वो सब कुछ किया गया, और तब जाके वो शांत हुई। हमारी होली की पूरी शाम दादी माँ के हंसने में वो निकल गई। आज दादी माँ हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनके हाथ का मटन, उनके हाथ का पुआ, उनके हाथ के खाने और उनका आशीर्वाद, उनके सिखाए संस्कार और परंपरा सब हमारे साथ हैं। तो आज भी वो जहाँ हो ऐसे ही खिलखिलाती हंसती रहे, उनका आशीर्वाद हम सब पर बना रहे। एक चीज़ और बताऊँ उनके बारे में स्पेशल, जब उनकी बात कर रही हूँ तो मेरी दादी माँ वैष्णव परिवार से थी, जहाँ लहसुन प्याज भी नहीं बनता था। लेकिन लोग लव मैरिज अरेंज मैरिज की बातें करते हैं, तो हालांकि ये किस्सा होली से अलग है, फिर भी बताऊं क्योंकि ये रिलेवेंट है। मेरे बाबा के घर जब वो ब्याह के आई तो मेरे यहाँ लोग सुबह शाम नॉनवेज खाने वाले थे, और बाबा की वजह से उन्होंने नॉनवेज बनाना सीखा। ज़िंदगी भर कभी उन्होंने चखा नहीं, लेकिन इतना टेस्टी बनाती थी कि जो खाता था वो उंगलियां चाटता रह जाता था। ये प्रेम की पराकाष्ठा होती है। तो यही प्रेम होली में दिखना चाहिए, यही रिश्तों में दिखना चाहिए। और शुभकामनाओं के साथ, प्रेम के साथ बहुत बहुत होली मुबारक। और दादी माँ मेरी बहुत अच्छी गायिका थी ही। होली के दिन खास तौर पर जो वो गाना गाती थी, होली के अलावा, मैंने होली कहा है, और होली का जो गीत वो गाती थी जो मुझे बचपन से याद है, वो 2 लाइन आपको सुनाना चाहूँगी। होली आई रे कन्हाई रंग छलके सुना दे जरा बांसुरी। होली आई रे कन्हाई रंग छलके सुना दे जरा बांसुरी। छूटे ना रंग ऐसी रंग दे चुनरिया, अपने ही रंग में मोहे रंग दे सांवरिया। छूटे ना रंग ऐसी रंग दे चुनरिया, अपने ही रंग में मोहे रंग दे सांवरिया। मोहे भाई ना हर जाई रंग हल्के, मोहे भाई ना हर जाई रंग हल्के सुना दे जरा बांसुरी। होली आई रे कन्हाई रंग छलके सुना दे जरा बांसुरी। होली आई रे होली आई रे।